अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कैसे सब दोस्तों। आज बहुत दिनों बाद यहाँ पे बारिश हो रही है विजयवाड़ा में, और नज़ारा भी बहुत माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है। ठंडी ठंडी हवाएं चल रही है, बहुत अच्छा है दोस्तों। ये देखो आसमान में क्या बादल छाए हुए हैं, और हल्की हल्की बूंदा बूंदी हो रही है अभी फ़िलहाल। और ये देखो कैसे नारियल की झाड़ के दरख्त के पत्ते कैसे हिल रहे हैं। आपको पता लग रहा होगा कि किस तरह से हवा चल रही है। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत नज़ारा है अभी फ़िलहाल। सब जगह परिंदों की आवाज़ आ रही है।